नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों को माय यूट्यूब चैनल राज एंटरप्राइज सेल एंड सर्विस में। मैं के इस्लाम वेस्ट बंगाल मुर्शिदाबाद से आप सभी लोगों को तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज लेकर आया हूं आपके सामने एक एलसीडी का प्रॉब्लम लेके, जो इसका एक क्रिटिकल फॉल्ट लेके इसका साउंड का प्रॉब्लम है। इसका पिक्चर बन रहा है लेकिन साउंड नहीं बन रहा स्पीकर। तो इसका प्रॉब्लम छोटा सा लेकिन मुश्किल था, तो इसको हमने सॉल्व करके दिखाया। तो देखिए, हम पहले एलसीडी के पास जाता हूँ, उसके बाद आपको फॉल्ट दिखाऊंगा और उसके बाद फॉल्ट का सॉल्यूशन कैसे हुआ वो भी दिखाऊंगा। तो चलिए लेट्स गो, हम चलते हैं एलसीडी के पास। तो देखिए, ये है सैमसंग का एलसीडी टीवी, बहुत पुराना मॉडल है। तो इसमें देखिए पिक्चर बन रहा है लेकिन साउंड नहीं है। देखिए अच्छी तरह से साउंड नहीं हो रहा है। तो हम देखते हैं इसको खोल के क्या प्रॉब्लम है। तो चले देखिए, यह मदरबोर्ड है। इसमें जो सप्लाई है वो पहले हम मेजर करेंगे। तो देखते हैं सप्लाई इनपुट कितना हो रहा है। तो 12 वोल्ट का 2 पॉइंट है, इसमें 12 वोल्ट तो इन हो रहा है, 2 पॉइंट में भी 12 वोल्ट इन हो रहा है। तो और एक पॉइंट में 5 वोल्ट सप्लाई है, तो वो देखते हैं 5 वोल्ट ठीक है या नहीं है। तो इसमें भी 5 वोल्ट है एक पॉइंट पे, और दूसरी पॉइंट पे भी 5 वोल्ट है, और तीसरी पॉइंट पे देखते हैं, इस तीसरी पॉइंट पे भी 5 वोल्ट। तो 5 वोल्ट तो सही है, लेकिन साउंड नहीं हो रहा है। तो उसका दिक्कत साउंड सेक्शन में ही है। तो साउंड सेक्शन में हम देखेंगे क्या फॉल्ट है। ये भी सप्लाई जा रहा है इस यहाँ से, तो एवीटी भी साउंड जा रहा है। उस पिन से जाके यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पे साउंड ऐसे दिया हुआ है। तो साउंड ऐसे से साउंड बन के इधर से स्पीकर पे जाता है। यह स्पीकर, इसमें साउंड नहीं हो रहा है, कोई साउंड नहीं, रिस्पॉन्स नहीं है। तो हमने बोर्ड को बारी बारी से देखना पड़ेगा क्या दिक्कत है। देखिए अभी तक साउंड नहीं है, नो साउंड। तो हमने मदरबोर्ड में देखेंगे कोई कैपेसिटर फॉल्ट है कि नहीं। तो हमने मदरबोर्ड को अच्छी तरह से देख रहा हूँ कि कोई कैपेसिटर खुलाई भी नहीं है साउंड सेक्शन में। तो फॉल्ट कहाँ से है तो हमको देखना पड़ेगा। तो हमने बहुत कोशिश के बाद एक फॉल्ट मिला हमको। तो यह इसका पावर सप्लाई सेक्शन। तो देखिए इसमें साउंड आ गया। तो साउंड कैसे आ गया, इसका प्रॉब्लम क्या था वही दिखाऊंगा आपको। तो हमने जो साउंड सेक्शन का जो आईसी है ना, इसका आजू बाजू में जो कैपेसिटर था, हमने उसको मेजरमेंट कर रहा था। तो यहाँ पे एक कैपेसिटर था। तो इस कैपेसिटर हमको डाउट लगा कि कैपेसिटर शॉर्ट है, लेकिन मीटर में शॉर्ट नहीं दिखा रहा था। लेकिन फिर भी हमने इसका डाउट हुआ, इसलिए हमने इसको रिमूव कर दिया। तो रिमूव करने से ये साउंड चला आया। तो वो जो कैपेसिटर था वही फॉल्ट था, बस शॉर्ट था, इसलिए उस साउंड को म्यूट कर दिया था। तो हमने बहुत कोशिश के बाद ये फॉल्ट मिला हमको। तो यहाँ का जो आजू बाजू में जो कैपेसिटर था, हम सबको
चेक किया तो सभी ठीक है, लेकिन ये भी ठीक था तो हमको कुछ डाउट हुआ। मीटर में तो ठीक था लेकिन फॉल्ट तो इसमें था, तो हमको कुछ डाउट हुआ। इस डाउट होने से हम इसको रिमूव कर दिया। रिमूव करने वक्त ये कैपेसिटर कहाँ गिर गया, इसलिए हमने आपको दिखा नहीं पाया, तो इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। तो हमने इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया और साउंड भी ठीक ठाक चला है, साउंड का कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यह मदरबोर्ड और ये पावर बोर्ड है। तो हमने टीवी को सीधा करके आपको साउंड और पिक्चर दिखाऊंगा। सभी ठीक ठाक गलती ना करो, हम कुछ रहे ये ससुरा सब कैले। अरे बाबू भाग रहे। आज के वीडियो में यही तक है, तो अगले वीडियो में ज़रूर मिलेंगे नया कोई फॉल्ट लेके। तो सभी दोस्तों को अलविदा लेता हूँ, और जो हमारे चैनल देख रहे हैं सभी लोगों को रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। तो यहीं तक है, बाय, गुड नाइट।